Dear students, this is me, Dr. SHIKHA Sharma, lecturer in English at Government Girls College, B.A. Students, in this video, we'll discuss William Shakespeare's sonnet When to the Sessions of Sweet Silent Thought. Students, in my previous video, I have already discussed about the introduction to the poet. Okay, so in this video, I'll discuss the sonnet When to the Sessions of Sweet Silent Thought. This is a Shakespearean sonnet. Okay, this is a Shakespearean sonnet. And what is the pattern of Shakespearean sonnet? There are 3 quatrains and a couplet. Okay, so what is the poem about? Okay, in this sonnet, actually the sonnet begins by dwelling on the past. When the poet is in silence and he remembers when he thinks about his past, or he remembers his friends, okay, then he starts to lament over the lack of the things which he wanted but could not get. When he is in silence, when he is sitting in silence, okay, and lost in thoughts, जब वो साइलेंस बिल्कुल शांत बैठा होता है और विचारों में खोया रहता है, देन ही थिंक्स अबाउट एंड देन ही रिमेंबर्स द हिज पास्ट टाइम, तो वो अपने पुराने समय को याद करता है एंड लेमेंट्स ओवर द लेक ऑफ थिंग्स, और उन चीज़ों की कमी पर विलाप करता है विच ही वॉन्टेड, जो वो चाहता था बट कुड नॉट गेट, लेकिन वो अपने जीवन में उसे प्राप्त नहीं कर सका. He remembers his old precious friends who have been snatched away by death. और वो अपने उन पुराने मित्रों को याद कर कर रोता है जिन्हें मृत्यु छीन कर ले गई है, जिन्हें मृत्यु ने उससे दूर कर दिया है. And thinking about his friends, his eyes begin to shed tears. And when he thinks about his friends, और जब अपने फ्रेंड्स के बारे में सोचता है तो उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं. And his old sorrows become new. और उसके जो पुराने दुख है वो दोबारा से नए या ताज़ा हो जाते हैं. बट व्हेन ही थिंक्स ऑफ हिज फ्रेंड WH, लेकिन जब वो उसके WH एक उसके फ्रेंड है उसके बारे में सोचता है, ही गेट्स then his sorrows become then he feels his sorrows when his actually his sorrows become less, तो उसके दुख हैं वो बहुत कम हो जाते हैं. एंड ही फील्स अफ्रेश, वो बहुत ताजगी भरा फील करता है. एंड हिज लॉसेज आर रेस्टोर्ड, और उसके जो भी दुख हैं वो कम हो जाते हैं. दिस इज़ लाइक अ कंपनसेशन, एक ऐसा लगता है कि उसे कंपनसेशन मिल गया है उसके फ्रेंड का, WH जो उसका फ्रेंड है, तो उसकी कंपनी उसके बारे में जब वो सोचता है तो ही फॉरगेट्स ऑल हिज पेन एंड सफरिंग, तो वो सारे दुख अपने भूल जाता है एंड फील्स रिफ्रेश, और काफ़ी ताजगी भरा वो फील करता है. सो इन दिस सोनेट द पोइट टॉक्स अबाउट द रिमेम्बरेंस ऑफ द पास्ट, जो पुरानी हैं यादें हैं उनके बारे में बात करता है. एंड द ओल्ड फ्रेंड्स, प्रीशियस फ्रेंड्स हुम he has lost, जिन्हें वो खो चुका है. एंड नाउ when he thinks about them, he begins to lament over their death, उनकी मृत्यु पर वो विलाप करता है और अपने पुराने मित्रों को याद करता है. और लेकिन जब वो अपने एक नए मित्र WH के बारे में सोचता है तो उसके सारे दुख खत्म हो जाते हैं और वो एक ताजगी भरा अनुभव करना लगता है, और उसके सारे ही दुख बहुत कम या ख़त्म से हो जाते हैं. Okay. When to the sessions of sweet silent thought, I summon up remembrance of things past. I sigh the lack of many a thing I sought, and with old woes new wail my dear times waste. When to the sessions of sweet silent thought, the poet says that when he is sitting in silence, okay, जब वो शांति से साइलेंस में बैठा हुआ है, ठीक है, बिल्कुल शांत बैठा होता है, थॉट एंड लॉस्ट इन थॉट्स, और वो विचारों में खोया होता है, ठीक है. When to the sessions of sweet silent thought, जब वो
बैठा होता है साइलेंस में शांति से और अपने ख्यालों में खोया होता है, आई समन अप रिमेम्बरेंस ऑफ थिंग्स पास्ट, आई समन अप, देन ही रिमेंबर्स, तो वो कहता है कि मुझे याद आते हैं, मैं रिमेंबर कर मतलब मुझे याद आते हैं, मैं सोचता हूँ, आई थिंक अबाउट देम, मैं उन चीज़ों के बारे में सोचता हूँ, ऑफ थिंग्स पास्ट, पुरानी चीज़ों के बारे में सोचता हूँ, पुरानी यादों में मैं खो जाता हूँ। I sigh the lake of many a thing. Sigh, sigh means ah भरना. I sigh the lake. Lake means कमी. Okay, जो मैनी अ थिंक, मैं उन चीज़ों के बारे में सोचकर या उन चीज़ों की कमी के बारे में सोचकर लैमेंट करता हूँ या विलाप करता हूँ उन चीज़ों के बारे में, दैट थिंग्स आई सोट विच आई विश्ड डिज़ायर्ड, जिनकी मैंने इच्छा की थी लेकिन मुझे वो अपने जीवन में कभी प्राप्त नहीं हुई। मैं उन चीज़ों की कमी के बारे में सोचकर विलाप करता हूँ जो मैंने चाही थी पर मुझे नहीं मिली, ऐसा पोइट कहता है। एंड विद ओल्ड वॉज, एंड विद ओल्ड वॉज, ओल्ड मीन्स पुराने, वॉज मीन्स सोरो, एंड विद ओल्ड वॉज, और जो मैं मेरे पुराने जो दुख हैं, न्यू वेल माई डियर टाइम्स वेस्ट, वो दोबारा से नए हो जाते हैं। न्यू वेल मीन्स दे बिकम न्यू, ऐसा लगता है कि जो मेरे पुराने दुख हैं वो वापस से नए हो गए हैं। माई डियर टाइम्स वेस्ट, जो मेरे जो फ्रेंड्स हैं, जिन्हें मेरे मित्रों ने, जो समय है उस समय ने मेरे मित्रों को, मेरे फ्रेंड्स को मुझसे छीन लिया है, और वो जो उनकी जब मुझे याद आती है या मैं जब उनके बारे में सोचता हूँ तो वो जो दुख हैं मेरे पुराने वो वापस से नए हो जाते हैं। ओके, द पोइट सेज दैट व्हेन ही रिमेंबर्स अबाउट हिज फ्रेंड who have lost, who और whom time has snatched away, जिन्हें समय ने और मृत्यु ने उससे दूर कर दिया है, जब वो अपने मित्रों के बारे में सोचता है तो उसके जो पुराने दुख हैं वो नए हो जाते हैं, और वो जो पुरानी चीज़ें हैं जो उसे नहीं मिली उनके लिए भी वो विलाप करता है, और जो उसके जो पुराने फ्रेंड्स हैं जिन्हें मृत्यु ने छीन लिया है उससे, और वो उनके बारे में भी सोचकर काफ़ी दुखी हो जाता है और उनकी मृत्यु पर वो विलाप करने लगता है। When to the sessions of sweet silent thought I summon up remembrance of things past. I sigh the lake of many a thing I sought, and with old woes new veil my dear times waste. When to the sessions of sweet silent thought, when the poet sits in silence and when he is lost in thoughts, I summon up. Then he remembers the things past. When he remembers, when he goes back in his past and thinks about the past time, I sigh the lake of many a thing, and he begins, actually he laments over the things which he wanted but he could not get in his life, and with old woe, and thus while thinking about his about the things and his friends who are not with him, then his old sorrows become new, and just when he thinks about his dear friends, precious friends who have lost, who have been lost, and the death has snatched away, and that has taken his friends with they have gone, they have dead, they are dead, and time has snatched away. So when he thinks about them he becomes very unhappy, and tears, and his eyes begin to shed tears in their memory. So he says that his old sorrows become new when he thinks about his old friends who are not with him now, who they have been victim of death, they are not with him. So he becomes very unhappy or sad while thinking about his friend. Okay, okay, now then can I drown an eye unused to flow for precious friends hid in that stateless night, and weep afresh love's long since cancelled woe, and mourn the expense of many a vanished sight. Now, in the second stanza, he goes on to describe what he does when he gets into this depressed state. He cries for the lost
friends who he will never see again. They are lost in darkness of night and death somewhere in the past. Okay, now he says that then can I drown an eye when he thinks about his friends. जब वो अपने फ्रेंड्स के बारे में सोचता है, ड्रोन एन आई, तो उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं. अनयूज्ड टू फ्लो, अनयूज्ड मीन्स हिज आईज आर नॉट हैबिचुअल ऑफ शेडिंग टीयर्स. जो आंखें आंसू बहाने की आदी नहीं हैं, जिन आंखों ने कभी आंसू नहीं बहाए, जिनसे कभी आंसू नहीं निकले हैं, तो वो आँखें उसकी भर आती हैं व्हेन ही थिंक्स अबाउट हिज फ्रेंड्स. जब वो अपने मित्रों के बारे में सोचता है, हु आर नॉट विद हिम, जो उसके साथ नहीं हैं, जो मर चुके हैं, मृत्यु को प्यारे हो गए हैं, उनके बारे में जब वो सोचता है तो वो बहुत दुखी होता है और उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं. ऐसी आंखें जिन्हें आंसू बहाने की बिल्कुल भी आदत नहीं है, शायद जिन्होंने कभी आंसू नहीं बहाए हैं, इससे पहले शायद वो कभी रोया नहीं है, लेकिन उसकी फ्रेंड्स की जब उसे याद आती है तो वो रोने लगता है. फॉर प्रीशियस फ्रेंड्स हिड इन डेथ्स डेटलेस नाइट. For precious friend, then can I drown an eye unused to flow for precious friends. उन precious, उन अमूल्य, valuable, अनफॉरगेटेबल जो उसके फ्रेंड्स हैं, जिन्हें वो कभी नहीं भुला सकता, ऐसे मित्रों के लिए, ऐसे फ्रेंड्स के लिए उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं. और वो फ्रेंड्स हिड, जो छुप चुके हैं, जो जा चुके हैं, इन डेथ्स डेथलेस नाइट, मृत्यु की के अंधकार में वो जाकर छुप चुके हैं. दे आर लोस्ट इन डार्कनेस ऑफ नाइट. ठीक है, मृत्यु की अंधेरी रात में वो कहीं खो गए हैं. एंड ये भी कहा, इट इज़ ऑल्सो सेड दैट डेथलेस नाइट मीन्स शायद वो जब ही सेज दैट कि वो जब मरे हैं तो शायद उसे वो डेट भी याद नहीं कि वो कब मरे थे. ठीक है, कब. सो हिड इन डेथलेस नाइट, जो मृत्यु की जो अंधकार हैं उसमें खो गए हैं, ऐसे फ्रेंड्स के लिए वो विलाप करता है और वो बहुत ज़्यादा रोता है. And weep afresh. Okay, and weep afresh, love's long since cancelled woe. वीप अफ्रेश, अफ्रेश मीन्स वो दोबारा रोता है. ऐसा लगता है जैसे ही इज़ वीपिंग अगेन. उसको वो जब दोबारा रोता है तो उसे लगता है कि शायद वो पहले नहीं रोया है और दोबारा से नए मीन्स वो ऐसा लगता है जैसे शायद वो पहली बार रो रहा है, दोबारा ऐसे पहले रोया है ऐसा उसको फील नहीं होता है. लव्स लॉन्ग सिंस कैंसिल्ड वो, और उसका जो दुख है वो और ज़्यादा बढ़ता जाता है. व्हेन ही थिंक्स अबाउट हिज फ्रेंड्स, जब वो अपने फ्रेंड्स के बारे में सोचता है तो उसका जो दुख है वो और ज़्यादा बढ़ता जाता है. एंड मोन द एक्सपेंस ऑफ मैनी अ वैनिश्ड साइड. एंड मोन मीन्स लैमेंट, मौन, विलाप करना. जब और वो विलाप करता है, द एक्सपेंस ऑफ मैनी अ वैनिश्ड साइट. एक्सपेंस ऑफ मैनी अ वैनिश्ड मीन्स डिसअपियर. ओके, एक्सपेंस मीन्स सोरो, लॉस, सॉरी, एक्सपेंस मीन्स लॉस. अब मोन द एक्सपेंस, उस एक्सपेंस या उस हानि पर वो रोता है, विलाप करता है. ऑफ मैनी अ वैनिश्ड साइट मीन्स हिज फ्रेंड्स हैव बीन डिसअपियर्ड फ्रॉम हिज आइज़. उसकी आँखों से, उसकी आँखों के सामने से उसके दोस्त, उसके फ्रेंड्स चले गए हैं जो कभी उसके सामने वापस नहीं आएंगे. इस बारे में सोचकर, उसके फ्रेंड्स के बारे में सोचकर, इस हानि के बारे में सोचकर वो दोबारा से रोता है, उस बात पर विलाप करता है दैट हिज फ्रेंड्स विल नेवर कम टू हिम. उसके फ्रेंड्स उसके पास कभी नहीं आएंगे. ही विल नेवर सी हिज फ्रेंड्स अगेन. वो अपने फ्रेंड्स को, अपने मित्रों को शायद दोबारा कभी भी नहीं देख पाएगा. ये जो दुख है, ये जो हानि है, ये उसको बहुत परेशान करती है और वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है. एंड ही बिगिंस टू वीप, और वो रोने लगता है. और उसका जो रोना है, हर बार जितनी बार वो रोता है उसे ऐसा लगता है शायद ये पहली बार रो रहा है. उसे ऐसा फील नहीं होता है कि शायद उनके लिए ऐसा लगता है जैसे शायद वो कभी रोया ही नहीं है. और जब जब वो उसके फ्रेंड्स को याद करता है, दोबारा वो अपने फ्रेंड्स को याद कर कर रोने लगता है. एंड मोन द एक्सपेंस ऑफ मैनी अ वैनिश्ड साइट. उसकी आँखों से
उसकी नज़रों से उसके फ्रेंड्स काफ़ी दूर हो चुके हैं, जिन्हें वो शायद कभी देख नहीं पाएगा. सो ही बिगिंस टू लेमेंट ओवर द डेथ ऑफ हिज फ्रेंड्स. वो उसके फ्रेंड्स की डेथ पर बहुत ज़्यादा लेमेंट करता है. एंड वीप्स, और रोता है कि शायद वो कभी अपने फ्रेंड्स को नहीं देख पाएगा. वो हिज फ्रेंड्स हु हैव लॉस्ट इन द डार्कनेस ऑफ नाइट, जो ऑफ इन डार्कनेस ऑफ डेथ, मृत्यु के अंधकार में जो हमेशा के लिए खो गए.